इसके नीचे 3 स्क्रू है, तो सबसे पहले धीरे से हम इसको उठाएंगे, धीरे धीरे। ठीक है, पीछे की तरफ धक्का देंगे। चलो खुल गया। अब यहाँ पर आपको स्क्रू दिया हुआ है। ठीक है, ये देखो, ये स्क्रू नीचे में दे रखा है 1 2 3। ठीक है, इसको पूरा नहीं निकालेंगे, निकलेगा नहीं। पहला लॉक है ना, तीसरा लॉक खुल गया। अब इसको उठाने के बाद देखो यहाँ पर भी लॉक दिया हुआ है ना, टेप लगा हुआ है क्या उधर? अब यहाँ पे देखो 2 लॉक लगा हुआ है, ये लॉक लगा हुआ है ना, बस इस लॉक को अनलॉक करना है। हाँ, टाइट तो हो गई। इसको ड्राइवर है हमारे पास, थोड़ा सा कैमरा पीछे करना। ये बहुत जी, ये खुल गया है। कितना प्रिंट है ये? नीचे चला गया, आराम गिर गया। अब यहाँ देखिएगा जब निकल जाएगा सर। हाँ, निकल जाएगा, ये फिल्टर निकालिए, निकल जाएगा। चलो इसको छोड़ो, इसको यहाँ पर रहने दो। जो दिक्कत है यहीं पे। हाँ देखो, एक तो ये कैबिनेट अलग हो गया, एक फिल्टर टॉप पे था और एक फ्रंट में, इसीलिए हम लोग इसको एयर प्योरीफायर कहते हैं। पता आप समझ में आ गया एयर प्योरीफायर क्यों है? इसीलिए। हाँ भाई, मॉडल है सिर्फ, इसमें हम सिर्फ कहते हैं कि प्योरीफायर होता है, बाकी फिल्टर है ना। उसके बाद एक यहाँ पे हमने क्या लगाया, ये प्लाज्मा के लिए इसको कहते हैं आयोनाइजर। 220 वोल्ट से ऑपरेट होता है। ये खराब होगा तो ना ही कोई एरर आएगा। अगर ये खराब होगा तो ना ही कोई एरर आएगा, ना कस्टमर को पता चलेगा और ना आप चेक कर पाओगे। ठीक है, 220 वोल्ट से ऑपरेट होता है। इसके बीच में वो पिन बनी हुई है ना, उस पिन 2 पिनों से करंट आता है। ठीक है, वो करंट आता है, उस बीच से जो भी एयर जाएगा, जो भी उसमें पोल्यूशन और ये होते हैं, क्या बोलते हैं, बैक्टीरिया, वो सारे बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं वहां पर, इसलिए इसको लगाया गया है यहाँ पर। ठीक है, अब 3 स्क्रू है, 1 2 3। टेस्टर कहाँ गया भाई? टेस्टर लो। हाँ, 3 नीचे है ना। तो जरूरत यही भाई, ध्यान ये रखना कि ये वाली जो कैप होती है ना, ये अपने उंगलियों से ही खोलो, नहीं खोल रहा ना खोलो। सर इस तरह इसी साइड है, इसी साइड है, यही पर टेस्टर से करिए। टेस्टर से पता है, टेस्टर से होगा। चलो टेस्टर लगा, लेकिन टेस्टर नहीं लगाना भाई। टेस्टर लगाने से पता है वो पिछले बार एक लड़के ने वो कर दिया था, स्क्रैच पूरा मशीन नया रिप्लेस करना पड़ा। इस रॉड को यहाँ से बस निकाल लो बाहर। सर स्क्रू ड्राइवर ले ली। सर स्क्रू ड्राइवर है ये। अच्छा जी, टेस्टर क्या, 24 का है, बाकी सारा 12 का है। एक तो है ये, इसको ऑपरेट भारी है। 2 स्विंग मोटर इधर लगा होगा, 3 इधर हो गया, नीचे भी लॉक है। 4 स्विंग मोटर है इसके अंदर। सब खोलना पड़ता है सर। ये खोल के इसलिए दिखा रहा हूँ, पिछले बार एक लड़के ने तोड़ दिया था, तरीका दिखा रहा हूँ खोलने का। ये तो अपना रहने देना है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये उसके बिना खुल जाता है। लेकिन वो मेन फ्लैपर है, कैबिनेट खोलोगे वो इसमें फंस जाएगा, टूटेगा सर। कैसे है? जब वो खुलना नहीं करेगा तो कैसे टूटेगा? खुल जाता है, खोलने का कोई तुम ना भाई जान रहा। अरे सब मॉडल ना वही लोग से फोटो खींच के भेज दो मेरे को, क्या है जिसको पता है तो अपने मोबाइल से फोटो खींच के 3-4 भेज दो ना मेरे को, ग्रुप में डालना। आईफोन से खींचो, वीडियो तो बन रहा भाई, इधर नहीं अपने पास रखना। चलो कुछ नहीं, ये हो गया। सारी चीजें वीडियो में रिकॉर्ड हो रही है, मुझे पोस्ट मारूंगा ना तो सुन लेना सब लोग। ठीक है, नहीं मोटर का प्लास्टिक जैक खोलना होगा। कौन सा? ये स्विंग मोटर वो खुल जाएगा, रुक जाओ, पहले ऐसे ही रख दो। सबसे पहले भाई यहाँ पे दिखा दो, रुक जाओ भाई, लैपटॉप को बंद कर दो ना, क्या दिक्कत है, बंद कर दो। अभी इसको यहाँ पर ला के रख दो। पहले तो यहाँ पे जैक वैक देख लो इतना सारा। इसमें एक चीज नोटिस करना कि इसमें हमेशा ना कलर लगा होता है, ठीक है, कलर दिख रहा है, ये कलर मैच कर गया मतलब ये जैक इसका है। क्लियर है ना, कलर बेस्ड पे, क्योंकि एक ये हो गया, इस पे देखो ये कलर इसमें अलग लगा हुआ वो है डिस्प्ले का है ना।
कलर लगा हुआ है ना। तार हाँ, से कलर हाँ, अब जैसे कि ये देखो, इधर देखो ना, ये डिस्प्ले है। अब जैसे ये देखो, अगर हमने ये खोल दिया, अब ये खोल दिया, कलर है इसमें। ठीक है, जैक इसमें भी लग सकता तो ये जैक क्या है, ये दोनों इसमें हाँ, लग जाएगा, लग सकता नहीं, लग जाएगा, वो लड़के वो लगा देंगे, ठीक है। और कलर भी कलर भी इसमें पिंक है, यहाँ भी पिंक है, मई छोटी है उसकी, ठीक है। इसके बाद अब नीचे करना, देखो यहाँ एक डिस्प्ले लगा हुआ है हमारे पास, ठीक है, डिस्प्ले है। राउटर है। उसके बाद एक 24 वोल्ट का एक टॉप पैनल को अप डाउन करने के लिए हमने स्विंग मोटर डाल रखा है, 24 वोल्ट से ऑपरेट होगा, सर क्या है सर? बता रहा हूँ। इसके साथ यहाँ पे 3 और स्विंग मोटर दे रखे हैं, एक स्विंग मोटर इधर दिया है, टोटल इसमें 5 स्विंग मोटर है, ठीक है, टोटल 5 स्विंग मोटर रखे हैं इसमें हमने, ठीक है। और यहाँ पे जितने सारा जैक दे रखा है ना, एक वाईफाई मॉड्यूल है इसमें, ठीक है। ये देखो यहाँ लिखा हुआ है वाईफाई मॉड्यूल विथ वायर, है ना, वाईफाई मॉड्यूल हो गया एक। उसके बाद एक हमने दे रखा है ये वॉइस ओवर, डायरेक्ट वॉइस ओवर के लिए, वो जो हेलो लॉइड कहते हैं ना, उसके लिए एक अलग मैनुअल हमने यहाँ दे रखा है, ठीक है। वहाँ पे फ्रंट में डिस्प्ले का, यहाँ पे डिस्प्ले का दिख गया तुम्हें, 3 सब चीज, ये सारी चीजें यहाँ लग गई। अब ये क्या है जो कह रहे हो, ये क्या है सर, ये क्या है, ये वाला नहीं, हाँ क्या है, वो क्या है, ये स्विच मोटर है। उसके ऊपर क्या है, ये वाला, हाँ, ये वाईफाई का जैक है सर। और फिर ये क्या है, यहाँ जो लिखा है वाईफाई मॉड्यूल है। अभी ना बोले थे। चलो एलेक्सा सुनो क्या है इसमें, ये क्या है पता है, वो जो तुम कह रहे हो ना कि सर 5 लोगों को डिटेक्ट कौन करता हाँ, है, यही करता है ना, हाँ, तो ये कीट है जो कि यहाँ से ये आके यहाँ पर कमांड। पीसीबी में कनेक्ट है, और यहाँ डिस्प्ले से सारे को कमांड करता है। यहाँ डिस्प्ले में हाँ। घुमाओ इस तरह से, देखो यहाँ पर लगा हुआ है ये सेंसर, तो ये वहाँ पर इसको अलग इंटरनली एक कनेक्शन दे रखा है, ठीक है। चलो, क्योंकि इसको अलग इसलिए कर दिया गया ना कि कल को ये खराब हो जाए जिसके कारण पीसीबी ना बदला जाए, अगर ये खराब हो कल को तो वहाँ से हम काम कर ले, या ये ठीक है? चेंज होगा या तो ये चेंज होगा। हाँ ठीक है ठीक है। अब यहाँ पर और कुछ बचा देखने के लिए, BLDC मोटर टेस्टिंग मैंने बता दिया है, हाँ सर। ठीक है, किस तरीके से है, नहीं तो आउटडोर खोलेंगे, आउटडोर में और इसमें सेम है, इसको और खोलने की जरूरत है नहीं सर, नहीं सर। मेन चीज तो यही है, हाँ। पीसीबी तो कॉमन है, आउटडोर पे काम करे पहले आप। चलो अब इसको वापस से असेंबल कर देना, हाँ, कर ठीक है। जो भी जैक है ना, सब जैक के ऊपर एक कलर कोड होगा, देखो वो जैक नहीं देगा, इस पे नहीं है ब्लैक वाला, देखो ये है, ये कलर कोड है, ये भी कलर कोड है। रेड वाला देखेंगे, रेड पे भी कलर कोड है, देखो यहाँ पे पिंक लगा है, यहाँ भी इस पे पिंक लगा हुआ है ना, यहाँ पे पिंक है, और देखो यहाँ पे कोने में पिंक लगा हुआ है। सब पर तो पिंक ही है, सेंसर तो 2 ही रहेगा ना। नहीं, ये पिंक सब में अलग अलग कलर है। जगह चेंज है ना, कहाँ ये देखो कहाँ है, हाँ ठीक है, पिंक है सब में। पिंक ही है, ये देखो पिंक ही है। ये डार्क में है, बैगनी लग रहा है ये। ऐसी तो ये मॉडल में सर पीसीबी में ही लगे रहता है एयर सेंसर, बाहर पे नहीं रहता है। रुक तो जाओ, पीसीबी में डायरेक्ट लगा हुआ है या पीसीबी में डायरेक्ट वायर के साथ लगा हुआ है? नहीं, पीसीबी में डायरेक्ट इन कहाँ पर है दिखाओ। एक बार हम वही ऐसे थे सर, तो वो लोग बोले ऐसे डायकिन में लगता है नहीं, डाइकिन में नहीं, इसमें भी हाँ है। हाँ मैं दिखा रहा हूँ, रुक जाओ, नीचे कर दिया इसे, हाँ मैं अब निकाल रहा हूँ पीसीबी, ठीक है। चलो अच्छा पॉइंट आपने याद दिलाया, मेन चीज, जो इधर भी हो सकता है। ठीक है। हाँ हाँ मैं दिखा रहा हूँ, देखो यहाँ पर एक कनेक्ट किया हुआ है, कौन सा है, कॉइल सेंसर, हाँ कॉइल सेंसर, और एक सेंसर का खाली है कि नहीं है? हाँ खाली है सर। फिर कहाँ है? पीसीबी में है सर, पीसीबी में इनबिल्ड है यार। अरे यार, वो सब क्या करेगा, मतलब मान ले ठीक है, हाँ तो वो, लगा हुआ है, हाँ वो ऑटो सेंस में आता है, ठीक है। ठीक है। तो सर ठंडा के टाइम में सुबह तो ऑन ही नहीं होगा। नहीं नहीं सर नहीं, इसके अंदर लॉजिक डाला हुआ है, इसके अंदर डाला हुआ स्टेलर प्रोग्रामिंग किया हुआ है सर इसमें, हाँ इसमें नहीं है, एयर सेंसर नहीं है, वही चीज इसमें नहीं है, एयर सेंसर इसमें है ही नहीं है। लॉजिक है भाई, लॉजिक समझ रहे हो, लॉजिक Logic हम प्रोग्रामिंग समझ रहे है। हैं। लेकिन एक स्टेलर एसी में E4 का एरर आया था, तो वो ये सेंसर है क्या? हाँ मानो उन्होंने होता है, क्यों होता है, बस होता है, मानो है, इसमें एयर सेंसर है, हम बता देंगे। हाँ हाँ होगा भाई, वीडियो हम- है मेरे पास, क्या है टेंशन ले रहे सर, है। अरे हम टेंशन क्यों, हम काहे मानेंगे भाई, हम जब एक्सपेरिमेंट कर चुके अरे हैं, बिल्कुल तो फिर- बिल्कुल, अरे बिल्कुल अच्छी बात है, R&D में महंगा होता है। लॉजिक है तो उसमें हम लोग को बहुत आगे जाना होगा, तुम मत जाओ ना, जाना पड़ेगा सर। प्रोग्रामिंग किया हुआ है बाबू इसमें,
R&D टीम में भेजना होगा सर इसको, सबसे अच्छा है। नहीं इसलिए कि स्टेलर एसी में E4 का एरर हम ठीक किए इसीलिए चलो लाओ इसको। ये सब रड उड खोलना सीखना। बस लगा भाई, कौन लगा रहा है? आपको लगा ये सब अभी देखो।